अस्सलाम वालेकुम। वो लोग जो बार बार छींकते हैं या जिसकी इम्यूनिटी कमजोर है और उसको छींकने की बीमारी है या एलर्जी है, तो उनके लिए एक नुस्खा बता रहा हूँ। ये आपके घर में मौजूद चीजें हैं, आप इसको इसी तरीके से इस्तेमाल कर लें। अगर आप इस फार्मूले को अपनाएं तो उम्मीद है कि 4-5 साल तक आपका ये मसला इंशाल्लाह हल हो जाएगा। इसका तरीका ये है कि सबसे पहले घर में ताज़ा दूध एक गिलास ताज़ा उबला हुआ दूध ले लें। फिर इसी ताज़ा दूध में एक चम्मच हल्दी डाल दी। और इसके डालने के बाद आपने इसमें 4 अदद साबित काली मिर्च डालनी है, 4 अदद। ये डालने के बाद इसको हिलाए। और हिलाने के बाद जब ये पीने के काबिल हो जाए तो आप इसको पी ले। जब आप इसको पी लेंगे तो आपको इंशाल्लाह फिर 4-5 साल ये चीनी और एलर्जी का मसला है ये आपको नहीं आएगा। लेकिन ये है कि ये ताज़ा दूध हो, उबला हुआ, और फिर इसमें से ये हल्दी इस तरीके से, और ये जो आपने साबित मिर्च डाली है, ये पीने के बाद जो साबित मिर्च है आपने इसको कुछ भी नहीं कहना है, वो ऐसे ही छोड़ना है। ये अमल 7 दिन सुबह निहार मुंह नाश्ते से आधा घंटा पहले 7 दिन ये अमल करना है। अगर इस तरह आप इसको कर ले तो उम्मीद है कि 4-5 साल तक आपको ये एलर्जी नहीं आएगी, या मतलब ये छींकने के जो तकलीफ है ये खत्म हो जाएगी। इसके अलावा ये हल्दी के और भी बहुत से फायदे हैं, वो जिसमें वीडियो है वो आप वो भी देख सकते हैं। और बाकी कैसे करने के उसकी सब भी शेयर कर ली। फिर भी कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट्स में कर ली।